Hey guys, welcome back on my YouTube channel. Today we will cover the topic what skills are judged in GD group discussion and factors affecting group discussion. Today's main topic is factors affecting group discussion. So let's start the topic. The topic is related to business communication. Let's start. Factors affecting group discussion. Before starting this topic, I am clearing what skills are judged in group discussion. Group discussion as a topic is continue in the previous lectures. What is GD? You know very well about group discussion. First one is how good you while communicating with others. Okay, here we are talking about what skills are judged in group discussion. Suppose you are participating in the group discussion, then what kind of skills are required? And the suppose there is an analyst, there is an observer, what skills he and she will be observe in you while you are participating and performing in the group discussion. ठीक है, तो वो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि भाई कोई भी ऑर्गेनाइजर है, कोई भी ऑब्जर्वर है, तो ऑब्जर्वर क्या स्किल जज कर रहा है आपके अंदर जब आप किसी ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर रहे हो. तो हेयर फर्स्ट वन इज हाउ गुड यू आर वाइल कम्युनिकेटिंग विद अदर. सपोज वी आर कम्युनिकेटिंग टू ईच अदर, सो देर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट यू हैव टू बिहेव फॉर्मली. ठीक है, यूर जेस्चर्स, यूर पोस्चर्स, यूर बॉडी लैंग्वेज मस्ट बी परफेक्ट. ठीक है, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन कि भाई आप कभी जब भी आप बातचीत कर रहे हो तो आप किस तरीके से बातचीत कर रहे हो, काइंड्स ऑफ एटिकेट्स यू हैव टू फॉलो. जो भी हम बात करते हैं बिजनेस में कि भाई बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में किस तरीके से हमें बिहेव करना है, किस तरीके से कम्युनिकेट करना है, वो सारी चीज़ें हम प्रॉपरली क्या कर रहे हैं, जज कर रहे हैं. जब भी कोई भी पार्टिसिपेंट्स या कोई भी मेंबर ग्रुप डिस्कशन में कोई परफॉर्म कर रहा है या कुछ किस तरीके से कुछ रिएक्शन दे रहा है, तो पहला स्किल यही है, योर बॉडी पोस्चर, योर बॉडी लैंग्वेज मस्ट बी प्रॉपर. सेकंड वन इज हाउ यू बिहेव एंड इंटरेक्ट विद अ ग्रुप. ठीक है, सपोज हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट परफॉर्मेंस. इंडिविजुअली यू आर परफॉर्मिंग वेरी वेल. Individually, you are able to complete your task, you have proper knowledge, your body posture, yani ki everything is up to mark if you are individually doing work in the organization. Okay, but here we are talking about the working in the group. How you behave and interact with group. Okay, that time that we observe to you people, suppose a individual working in the group, what is his attitude, his personality, his behavior, outcome. तो उस टाइम हम बात कर रहे हैं कि भाई किस तरीके से वो रिएक्ट कर रहा है अगर वो ग्रुप में काम कर रहा है. इंडिविजुअली मैं परफॉर्म कर रहा हूँ तो मेरा बिहेवियर कैसा है, और ग्रुप में परफॉर्म कर रहा हूँ तो मेरा बिहेवियर कैसा है. और साथ के साथ हाउ कैन वी कम्प्लीट अवर टास्क इन द ग्रुप. ग्रुप में हम किस तरीके से अपने टास्क को कम्प्लीट कर सकते हैं और किस तरीके की रिक्वायरमेंट्स होती है. जैसे सपोज हम बात करते हैं वी हैव टू मेक अ स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन, वी हैव प्रॉपर इंटरपर्सनल स्किल्स, वी हैव टू कोऑर्डिनेट टू ईच अदर. ठीक है, तो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, प्रॉपर कम्युनिकेशन होना चाहिए, प्रॉपर इंटरेक्शन होना चाहिए. तो ये सारी चीज़ें भी ऑब्जर्व की जा रही हैं ऑब्जर्वर के द्वारा वाइल ही इज जजिंग to us in the group discussion. ठीक है, how open minded you are. Suppose something is going on in the topic, that time how open minded you are, it is depend on your thinking and your thoughts which you are explaining and sharing in the group discussion. ठीक है, तो कितने आप open minded है, कोई भी logic, कोई भी topic या कोई भी issues discuss हो रहा है तो वहाँ पे कितना logically आप उन सारी चीज़ों को ले रहे हो. ठीक है, तो वो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं. You are listening skills, it is very important when someone is speaking to you people something, then first of all you have to make a patience and you have to listen very carefully what he and she is saying. After that you can put your questions and you raise your questions and give feedback or reply to other one. Okay, so next one is your listening skills. Jaise suppose hum baat karte hain group discussion mein, jab koi jo bhi participant hai, someone is saying something, that time you have to listen what he and she is saying according to his or her discussion, and in that topic you have to find out the clue ki aage aapko kya kehna hai.
तो आप जब जो भी आपको कहना है या फिर जो भी वो चीज़ जो भी इश्यूज डिस्कस किए जा रहे हैं वो वहाँ पे आप क्या करोगे, पहले पहले प्रॉपरली सुनोगे, ठीक है, उसके बाद जाके क्या है आप उसके बारे में डिस्कशन करोगे, ठीक है। इससे एक चीज़ ये होती है कि भाई जो हमारे सामने जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके उनकी नॉलेज के बारे में भी पता चलता है, उनकी थिंकिंग के बारे में भी पता चलता है, और उससे रिलेटेड कोई इश्यूज आप फाइंड आउट करके फिर उस पर दोबारा से कंटिन्यू कम्युनिकेशन स्टार्ट करते हो, ठीक है। सपोज यू हैव क्लियर ऑल द मैटर्स विच यू हैव इन योर माइंड, देर इज अ नथिंग टू डिस्कस टू अदर वन, तो उस टाइम आप क्या करोगे, पहले दूसरों को सुनोगे, सुनने के बाद, ठीक है, वहां से आपको कोई ऐसा क्लू मिला और उस पर फिर आपने क्या करा, अगेन डिस्कशन करना स्टार्ट किया। तो एक इस तरीके से आपको भी एक तरीके से हेल्प मिल रही है कि भाई आगे आप किस टॉपिक पे डिस्कशन करना है, और साथ के साथ आप आपके जो लिसनिंग स्किल्स हैं वो भी वहाँ पे काउंट किए जा रहे हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, योर लीडरशिप डिसीजन मेकिंग स्किल्स, एनालिसिस सब्जेक्ट नॉलेज एंड योर एटीट्यूड एंड कॉन्फिडेंस, ठीक है। फैक्टर्स अफेक्टिंग ग्रुप डिस्कशन, इंटरपर्सनल स्किल्स ऑल्सो अफेक्ट ग्रुप डिस्कशन एंड ग्रुप डिस्कशन परफॉर्मेंस, ठीक है। लीडरशिप क्वालिटी, लिसनिंग क्वालिटी, वैसे तो ये सारे टॉपिक सेम ही हैं जो हमने ऊपर डिस्कस करे हैं और उसके बाद जो हम अब डिस्कस कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे मैंने बात करी थी इंटरपर्सनल स्किल्स की, लीडरशिप क्वालिटी, प्रॉपर लीडरशिप क्वालिटी यू हैव, ठीक है, लिसनिंग क्वालिटी एज दिस टॉपिक वी हैव कवर हेयर, यू आर लिसनिंग स्किल्स, कन्विंसिंग पावर, हाउ यू कैन कन्विंस टू अदर वन टू कम्युनिकेट टू ईच अदर, नॉलेज, योर अपीयरेंस, योर बॉडी पोस्चर, योर ड्रेसिंग सेंस, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। आई कॉन्टैक्ट, जी हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ कम्युनिकेशन। सपोज यू आर कम्युनिकेट टू ईच अदर, यू आर प्रोवाइडिंग द इन्फॉर्मेशन टू अदर वंस, यू हैव टू मेक अ स्ट्रॉन्ग आई कॉन्टैक्ट ऑल्सो। इन द प्रेजेंटेशन प्रेजेंटर मेक अ आई कॉन्टैक्ट विद ऑल द ऑडियंस। सपोज फोर एंड फाइव पीपल आर फ्रंट ऑफ यू पीपल, यू हैव टू मेक अ स्ट्रॉन्ग आई कॉन्टैक्ट विद दैम, ठीक है। तो वो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, अवॉइड डोमिनेंस। आप अब जब भी बातचीत कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि आप किसी को डोमिनेट कर रहे हो, ठीक है। सपोज यू हैव पावर, आपके पास पावर है, आप उस पावर को यूज करते हो, किसी को डोमिनेट कर रहे हो और उसके साथ कुछ इस तरीके का बिहेव कर रहे हो जो कि क्या है, फॉर्मल नहीं है, ठीक है। और क्लैरिटी इन कम्युनिकेशन, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज़ मस्ट टू क्लैरिफाई योर कम्युनिकेशन। You have to clear your topic, you have to clear your concept and during communication you have to clear all the things, ठीक है। तो clarity के साथ communication होना चाहिए, तो वो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। तो यही था आज का topic, what skills are judged in group discussion, ठीक है। आपकी attitude, आपका attitude, आपका confidence level, all things judged by the group in the group discussion by the observer, ठीक है। Thank you very much, आज के लिए मैं यहीं पे topic stop करता हूँ।